Hello children, how are you? Please open your English book, Raindrops. We are going to start our fourth unit today. The name of the unit is Good Manners. Okay, so we will try to read and understand what it is about. Having good manners is an essential life skill. It makes life much easier. ज़िंदगी में अगर अच्छे मैनर्स होंगे हमारे पास तो उससे हमारी ज़िंदगी आसान हो जाएगी. प्रैक्टिसिंग गुड मैनर्स वी लीव अ गुड इम्प्रेशन ऑन पीपल वी मीट. जिनसे हम मिलते हैं उनके ऊपर अच्छा इंप्रेशन पड़ता है. प्रैक्टिसिंग गुड मैनर्स इज़ इम्पॉर्टेंट. इट मेक्स एवरीबडी हैप्पी. अच्छे मैनर्स से क्या होता है? सब लोग खुश होते हैं. सम मैजिकल वर्ड्स, ये वो वर्ड्स हैं जिनको हम बोलते हैं तो सामने वाले पे बहुत अच्छा असर पड़ता है, लोग हमसे खुश होते हैं. These words are thank you, we say thank you. I am sorry, जब हमसे कोई गलती हो जाती है तो हम क्या कहते हैं? I am sorry. Please, जब हम किसी से कोई बात करते हैं, कुछ चीज़ मांगते हैं या रिक्वेस्ट करते हैं तो बोलते हैं प्लीज़. You are welcome, जब कोई हमसे थैंक यू बोलता है तो हम क्या बोलते हैं? You are welcome. एक्सक्यूज़ मी, जब हम किसी को कोई रिक्वेस्ट करते हैं या कोई चीज़ मांगते हैं या उनसे हटने को कहते हैं रास्ते से तो उनसे सॉफ्टली क्या बोलते हैं? एक्सक्यूज़ मी. मे आई, ये भी एक रिक्वेस्ट है. किसी चीज़ को लेने से पहले या कोई परमिशन लेने से पहले हम बोलते हैं मे आई. रिसाइट द पोएम इन योर क्लास, ये एक बहुत अच्छी पोएम है छोटी सी. लेट अस रिसाइट इट. We say thank you, we say please. हम थैंक यू बोलते हैं, हम प्लीज़ बोलते हैं. We don't interrupt or tease. हम इंटरप्ट नहीं करते जब कोई बात करता है. इंटरप्ट का मतलब होता है बीच में किसी को टोकना या बीच में बोलना. और tease, किसी को परेशान नहीं करते. We don't argue, we don't fuss. हम किसी से आर्गूमेंट भी नहीं करते, हम किसी से झगड़ा भी नहीं करते. फस का मतलब होता है बहस करना. Listen when folks talk to us. Folks का मतलब होता है people, लोग. जब लोग आपस में बात करें या हमसे बात करें तो हम उनको listen when folks talk to us. जब हमसे कोई बात करता है तो हम उसको ध्यान से सुनते हैं. Share our toys and take our turn. हम अपने टॉयज़ को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करते हैं. और जब हम गेम खेलते हैं या कोई प्ले करते हैं तो उसमें अपने टर्न का, अपनी बारी का इंतज़ार करते हैं. मैनर्स आर ईजी टू लर्न. मैनर्स सीखना बहुत आसान है. तो ये छोटी सी पोएम आप याद कीजिए. अब हम आगे बढ़ते हैं. दिस स्टोरी इज़ अबाउट अ hen एंड हर चिक्स, स्पेशली अ रेड चिक. We should always obey and listen to our parents and elders. हम अपने बड़ों को और पेरेंट्स को हमेशा उनका कहना मानना चाहिए हमें. If we don't listen to our elders and disobey them, we may get into some trouble. अगर हम उनको बात नहीं मानते हैं तो हमें कोई परेशानी हो सकती है. ये एक मैसेज है स्टोरी स्टार्ट करने से पहले. Now let us begin with the story. मदर hen, एक मदर hen है इसमें, was teaching her chicks to drink water from the bowl. अपने चिक्स को, अपने छोटे बच्चों को एक बाउल से पानी पीना सिखा रही थी. बी केयरफुल चिक्स, यू शुड ड्रिंक फ्रॉम द एज एंड नेवर क्लाइम्ड द बाउल. बाउल के पास जाके क्या बोला उसने कि आपको पानी पीने के लिए उसके किनारे तक आना है और उसको उछलकर उसमें नहीं जाना है. नेवर क्लाइंब. और यू विल फॉल डाउन, वरना क्या होगा? आप उसमें गिर जाएंगे. टेक अ सिप, एक सिप लीजिए पानी का. पुट योर फेस अप, अपना फेस ऊपर करिए. एंड गल्प इट डाउन, और उसको गले से उतार लीजिए. गल्प इट डाउन मतलब उसको गले से गट कर लेना, अंदर उतार लेना. द चिक्स बिगिन टू प्रैक्टिस. ये सारी इंस्ट्रक्शन सुन के जो उनके चूजे थे वो इस बात की प्रैक्टिस करने लगे. लुक एट मी मदर, आई विल टेक अ सिप, पुट माई फेस अप एंड गल्प इट डाउन. एक चिक क्या बोलता है? देखिए मम्मी, कि देखिए मदर मैं कैसे करता हूँ,
मैं एक सिप लूँगा, अपना मुंह ऊपर करूँगा और गले से उतार लूँगा। दूसरे चिक ने भी वही प्रैक्टिस की। लुक एट मी मदर, आई विल टेक अ सिप, पुट माई फेस अप एंड गल्प इट डाउन। देखिए मदर, मैं पानी का एक सिप लूँगा, फेस ऊपर करूँगा और गले से उतार लूँगा। सडनली समवन कॉल्ड द मदर हैन। अचानक उसी समय किसी ने मदर हैन को आवाज़ दी। कीप प्रैक्टिसिंग चिक्स, आई विल बी बैक। तो बच्चों से किसने क्या बोला? आप प्रैक्टिस करते रहिए, मैं अभी आती हूँ। डू यू ऑल्सो ओबे योर पेरेंट्स? डू यू ऑल्सो ओबे योर पेरेंट्स? क्या आप भी अपने पेरेंट्स के इसी तरह से कहना मानते हैं? देखते हैं। कम ऑन, इट्स योर टर्न नाउ। तो चिक जिन्होंने प्रैक्टिस कर ली थी वो एक रेड चिक को क्या बोलते हैं? अब आपकी बारी है, अब आप आइए। द रेड चिक होप्ड ऑन टू द एज ऑफ द बाउल। उसने क्या करा? किनारे पे रुकने के बजाय, होप का मतलब उछलना, जंप लेना, जंप लेके उसके किनारे के ऊपर बैठ गया। वेट, मदर सेड नॉट टू होप ऑन द एज। दूसरा चिक बोलता है कि रुकिए, मदर ने मना किया था एज पे आने के लिए, ऊपर आने के लिए। यू बोथ आर सिली, नाउ जस्ट लुक एट मी, टेक अ सिप। आप तो दोनों बेवकूफ हो, मुझे देखो मैं कैसे पानी पीता हूँ। यस, शी सेड टू स्टे। ये सीक्वेंस थोड़ी सी चेंज दोबारा करता हूँ इसको। वेट, मदर सेड नॉट टू होप ऑन द एज। रुकिए, मदर ने क्या कहा था कि किनारे पे रहना है, उछल कर ऊपर नहीं आना है। दूसरा भी चेक बोलता है यस, शी सेड टू स्टे ऑन द ग्राउंड। यस, उन्होंने स्टे ऑन द ग्राउंड मतलब ज़मीन पर रहने के लिए कहा था, ऊपर आने के लिए मना किया था। यू बोथ आर सिली, नाउ जस्ट लुक एट मी। आप तो दोनों बेवकूफ़ हैं, जस्ट लुक एट मी, मुझे देखो, टेक अ सिप, मैं कैसे पानी पीता हूँ। स्प्लैश, द चिक फेल इन टू द वाटर। अचानक उसका बैलेंस खराब हुआ और वह पानी में गिर गया। मदर हैन हर्ड द स्प्लैश साउंड। मदर हैन को आवाज़ पहुंची, स्प्लैश मतलब छपाके की आवाज़। एंड रश टू द चिक्स, और वो तेज़ी से भागती हुई आई अपने चिक्स की तरफ। शी वॉज वेरी एंग्री टू सी द चिक्स इन द वाटर, टू सी द चिक इन द वाटर। उसको पानी में गिरा हुआ चूजा देखकर बड़ा बुरा लगा, नाराज हुई। शी पुल्ड हिम आउट, शी पुल्ड हिम आउट विद हर बीक। उसने अपनी चोंच से पकड़ उसको बाहर निकाला। द चिक प्रॉमिस हर नेवर टू बी नॉटी अगेन। और चिक ने क्या प्रॉमिस किया इस गलती के बाद? कि अब मैं ऐसी शरारत दोबारा नहीं करूंगा। नाउ विल स्टार्ट विद द एक्सरसाइज। हेयर यू हैव मल्टीपल चॉइसेस क्वेश्चन। You will have to fill in the spaces using these choices or options. Let us read the sentence and try to solve it. Mother hen was scolding, beating or teaching. Mother hen क्या कर रही थी? She was teaching. So the answer will be C. There were space chicks in the story. 2, 5, 3. How many chicks were there? There were 3 chicks. The chick was very naughty. Yellow, white, red. Which one? कौन सा चिक शरारती था, naughty था? Yes, the red one was naughty. Space. Called mother hen. Everyone called, someone called or no one called? कौन सा ऑप्शन आएगा? Someone called. Now this is right T for true and F for false statements. Here we have 5 statements. 5 चीज़ें लिखी हुई हैं, कुछ गलत हैं कुछ सही हैं। जो सही हैं वो ट्रू हैं, उन पर T लगाना है, और जो गलत हैं वो फॉल्स हैं, उन पर F लगाना है। रेड चिक वॉज नॉट नॉटी। रेड चिक जो है वो शरारती नहीं था। क्या ये बात सही है? नो, दिस इज फॉल्स। एवरी चिक जम्प्ड इनटू द वाटर। सारे चिक्स पानी में कूद गए। दिस इज फॉल्स, सारे नहीं कूदे थे। द चिक्स वर लर्निंग टू ड्रिंक वाटर। चिक्स क्या सीख रहे थे? पानी पीना। ये सही है। सो दिस इज
ट्रू। मदर हैन गॉट एंग्री ऑन रेड चिक, मदर हैन को गुस्सा आया किस पर? रेड चिक पर, ये सही है, ट्रू। वी शुड नॉट बी नॉटी, हमें शरारती नहीं होना चाहिए, दिस इज राइट, सो वी विल राइट ट्रू हियर। नाउ इन सी सेक्शन, answer these following questions. Answer the following questions. Here we have 5 questions about the lesson. Read these questions carefully and answer them. Word rock section में हम नए नए वर्ड सीखते हैं, तो यहाँ एक पजल दी हुई है. This is going to be very interesting for you. Find the names of the colors from the following words grid. Following word grid. इस वर्ड ग्रिड में से आपको 5 कलर्स को ढूंढ के निकालना है. मिक्स हैं लेटर्स, आपको ढूंढना है कि वो कलर्स कहाँ लिखे हैं. ये आप खुद करिए, बहुत इंटरेस्टिंग, आपको मज़ा आएगा. एक मैं करके दिखा देता हूँ आपको. सपोज दिस इज ऑरेंज, कैन यू सी दिस? ORANGE. So we have found one color, rest of the 4 colors you will have to find. You will have to find. Read aloud the names of different family members. यहाँ हम क्या कर रहे हैं, कुछ फैमिली मेंबर्स के नाम लिखे हैं, उसको आपको बोलना है ज़ोर ज़ोर से. ठीक है, मेरे साथ बोल सकते हैं आप एक बार, उसके बाद दोबारा प्रैक्टिस कीजिएगा. ब्रदर, सिस्टर, मदर, फादर, aunt, uncle, grandfather, grandmother. Now here we have 2 columns. एक तरफ कुछ रिलेशंस लिखे हुए हैं, दूसरी तरफ भी रिलेशन लिखे हुए हैं, इनको मैच कराना है. अब इसमें लॉजिक क्या है कि कुछ शब्द ऐसे होते हैं रिलेशन, जिनको हम 2 रिलेशंस को एक साथ बोलते हैं, जैसे भाई बहन, माता पिता एक साथ बोले जाते हैं. तो इसी तरह इसको मैच कराना है हमें. सबसे पहले लिखा है फादर. फादर के साथ क्या आना चाहिए? मदर. हस्बैंड के साथ क्या आना चाहिए? वाइफ. नेफ्यू के साथ क्या आना चाहिए? नीस. ब्रदर के साथ नॉर्मली हम क्या यूज करते हैं? इसको मैचअप कराएंगे सिस्टर से. अंकल, अंकल के साथ मैचअप कराएंगे आंट को. एंड ग्रैंडफादर, ग्रैंडफादर के साथ आएगा grandmother. So we have completed this exercise. Now we are coming on to the next section, which is grammar, gaming grammar. Look at each of the pictures and read the sentences below. Look at each of the pictures and read the sentences below them. इन सारी पिक्चर्स को आपको ध्यान से देखना है और उनके नीचे लिखे सेंटेंस को पढ़ना है. ये क्या है बच्चों? दिस इज अ ड्रेस, और नीचे लिखा है अ प्रेटी ड्रेस. ये क्या है? दिस इज अ ट्री, और इसके नीचे लिखा है a tall tree. What is this? This is a balloon. उसके नीचे लिखा है a blue balloon. तो जो ट्री है उसके साथ एक शब्द लिखा हुआ है, ड्रेस के साथ एक शब्द लिखा हुआ है, बैलून के साथ एक शब्द लिखा हुआ है. सिमिलरली अ बॉय के साथ लिखा है अ हैप्पी बॉय. यहाँ एक पिक्चर है, उसके नीचे लिखा अ हॉट डे. हॉट डे, सूरज दिखाया है, गर्मी है. ओके, तो डे के साथ लिखा है हॉट. द वर्ड्स लाइक प्रिटी, टॉल, ब्लू, हैप्पी एंड हॉट एटसेट्रा आर प्लेस्ड बिफोर नाउन्स और नेमिंग वर्ड्स. ये जो वर्ड अभी आपने पिक्चर के साथ पढ़े, वो नाउन्स से पहले लिखे जाते हैं या नेमिंग वर्ड से पहले लिखे जाते हैं. दे टेल अस अबाउट द नाउन्स, वो नाउन्स के बारे में हमें कुछ बताते हैं. दे आर कॉल्ड डिस्क्राइबिंग वर्ड्स. डिस्क्राइबिंग वर्ड्स बोलते हैं. इनको क्यों बोलते हैं? क्योंकि वो नाउन्स को डिस्क्राइब करते हैं, बताते हैं कि वो नाउन कैसा है, या उसका कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स कैसा है, या उसकी कुछ फीचर कैसा है. रीअरेंज द लेटर्स टू फाइंड डिस्क्राइबिंग वर्ड्स. अब यहाँ कुछ आप देखेंगे कुछ वर्ड्स लिखे हैं, लेकिन वो समझ में नहीं आ रहे हैं क्योंकि वो जम्बल टबल लेटर्स को आगे पीछे किया हुआ है. अगर हम इसको ध्यान से देखें, इसमें स्पेलिंग है LDCO. ओके, CODL, COLD. ओके, ये बनता है कोल्ड.
अगर उसको रीअरेंज करके लिखेंगे तो ये बनेगा कोल्ड, एक प्रॉपर वर्ड बन जाएगा। सेकंड पे आते हैं, यहाँ लिखा है LLOWEY, इसको रीअरेंज करने की कोशिश करते हैं, YEWLLO, ओके, ये बनेगा येलो। दिस इज GIB, जिब, इसको उल्टा कर दें तो ओके, ये बन जाएगा बिग। WMAR, मार, रैम, ओके, वॉर्म, ये बनेगा वॉर्म। WARM, दिस इज VYHEA, okay, this is heavy. You can see all these letters here, H, E, A, V, Y. So इसको रीअरेंज करके लिखा तो क्या बन गया, हैवी। ये क्या है, TFA, FA, ओके, ये बनेगा FAT, फैट। LLUF, सोचिए सोचिए, ये बनेगा FULL। ये क्या है, SWTT, हाँ, ये तो आपको ज़रूर पसंद होगा, स्वीट। Now in this section, fill in the blanks with describing words of your own. I like space grapes. आपको कैसे grapes पसंद है वो आप खुद लिखिए। There are space birds in the sky. किस तरह की birds हैं वो आप खुद सोच के लिखिए। इसमें कुछ बहुत सारे words आ सकते हैं, वो आपको खुद लिखना है अपनी चॉइस से। जैसे मिस्टर वर्मा इज़ ए स्पेस मैन, स्पेस में क्या आ सकता है, नाइस मैन, टॉल मैन, शॉर्ट मैन, फैट मैन, कुछ भी आ सकता है, कई सारे वर्ड्स आ सकते हैं इसमें, तो आप अपनी मर्ज़ी से पांचों में फिल करेंगे। सी में है मैच द डिस्क्राइबिंग वर्ड्स विद द करेक्ट नाउन। यहाँ कुछ डिस्क्राइबिंग वर्ड्स लिखे हैं इस कॉलम में, सामने लिखे हैं कुछ नाउन्स जो मैचअप कर सकते हैं आपस में, उनको हम करेंगे। नंबर 1 है स्वीट। स्वीट किसके साथ जा सकता है, टी, स्काई, प्लेट्स, मून, एप्पल्स। एप्पल्स के साथ बेस्ट जा रहा है ये, स्वीट एप्पल्स। एप्पल्स क्या होते हैं, स्वीट होते हैं। हॉट टी, यस, ये दिस इज गोइंग विथ टी, हॉट टी। टी को हम हॉट बोलते हैं, हॉट लेते हैं। फुल, फुल स्काई, फुल प्लेट, फुल मून, ओके, दिस इज गोइंग बेस्ट विथ फुल मून। ब्लू, ब्लू किसके साथ जा सकता है इसमें, राइट, ब्लू जा सकता है स्काई के साथ। राउंड, प्लेट कैसी होती है, राउंड, तो ये राउंड प्लेट। प्लेट कैसी है, राउंड है। टी कैसी है, हॉट है। स्काई कैसा है, ब्लू है। एप्पल्स कैसे हैं, स्वीट हैं। तो ये डिस्क्राइबिंग वर्ड्स हैं, ये नाउन्स हैं। इन नाउन्स के साथ हम कुछ डिस्क्राइबिंग वर्ड्स यूज़ कर रहे हैं ताकि उनके बारे में हमें कुछ पता चल सके। टॉक बैक में है, आपको लिसन टू योर पेरेंट्स एंड टीचर एंड एक्ट अकॉर्डिंगली। उनकी बात सुनिए जो भी आपको बताएं और उसको उसी हिसाब से करिए, उनका कहना भी मानिए। प्ले रोल ऑफ द चिक्स एंड मदर हैन एंड एनेक्ट द स्टोरी विद द मॉरल। आप अपनी क्लास में ये जो हमने चिक्स और मदर हैन की स्टोरी अभी पढ़ी है उसको एनेक्ट भी कर सकते हैं, उसको एक प्ले भी कर सकते हैं क्लास में। राइटिंग हैंड में मेक सेंटेंसेस फ्रॉम द वर्ड्स गिवन बिलो। कुछ यहाँ वर्ड्स दिए हुए हैं, आपको एक प्रॉपर सेंटेंस लिखना है, छोटा सा, ज़्यादा लंबा नहीं लिखना। इन वर्ड्स को यूज़ कर सकते हो करते हुए मदर के साथ एक आप बनाइए। फॉर एग्जाम्पल वेरी सिंपल आप बना सकते हैं, आई लव माई मदर। ओके, तो इसी तरह बाकी सेंटेंस भी बनाइए आप। बी, रीड द क्वेश्चंस एंड आंसर। अब यहाँ क्वेश्चन आंसर थोड़े डिफरेंट हैं। एक क्वेश्चन दिया हुआ है, नीचे आंसर है, लेकिन वो आंसर जो है वो जम्बल्ड अप है, उसके वर्ड्स आगे पीछे कर दिए गए हैं। आपको इनको रीअरेंज करना है और उनको प्रॉपर सेंटेंस बनाना है। ओके,
एक एग्जाम्पल है, वेयर आर राहुल एंड जिमी, राहुल और जिमी कहाँ हैं? आंसर इज आर टॉय शॉप ए इन दे। अब इसको प्रॉपर अरेंज करेंगे तो हम क्या लिखेंगे? दे आर इन ए टॉय शॉप। सो वी हैव रिटन इट हियर, दे आर इन ए टॉय शॉप। वो एक टॉय शॉप में है। रीअरेंज करके प्रॉपर सेंटेंस हमने यहाँ लिख दिया। नाउ अरेंज द वर्ड्स एंड राइट शॉर्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चंस। इसी तरह से आपको बाकी क्वेश्चंस पढ़ने हैं और उसका आंसर लिखा हुआ है उसको रीअरेंज करके प्रॉपर सेंटेंस में लिखना है। साउंड बेटर में हम कुछ नए वर्ड्स को बोलना सीखते हैं। इसमें इस सेक्शन में हम डबल ओ की साउंड निकालना सीख रहे हैं, प्रैक्टिस कर रहे हैं। ROOM रूम, ROOF रूफ, SCHOOL स्कूल, COOL कूल, पूल, नून, मून, सून। ये सारे वर्ड्स डबल ओ के साथ हैं, इनकी आप प्रैक्टिस करते रहिए। कुछ सेंटेंसेस भी यहाँ लिखे हैं, उनको भी देखेंगे। उसमें भी ये डबल ओ यूज़ किया गया है। अ रूम ऑन द रूफ, गो टू द स्कूल एट नून, इट इज कूल इन द पूल। लर्निंग बाय डूइंग एक एक्टिविटी है, वो आपको खुद करना है। राइट सम गुड मैनर्स ऑन ईच फिंगर एंड पाम। यहाँ 5 फिंगर्स हैं और ये पाम का एरिया है। यहाँ पे आपको क्या करना है? 5 और 1 6 गुड मैनर्स लिखने हैं। ओके, सो विद दिस वी come to an end of our lesson and exercise. We'll see you soon with the poem in the same section.